حضور علیه السلام فرمود به کدر آب باب این دست کرد. باعثیا حضور نه نور مبارک شد تو و آب تان دیوار کا اس جگہ لگایا ابو بکر کہتے مجھے لگا جیسے کوئی تکلیف ہوئی ہے میرا ہاتھ کا دھوپ بیماری ہے میرے پیغمبر کا دھوپ شفا ہے ہمارے یہاں لکھا ہوتا ہے دھوپ یہ مت الگ جگہ ڈبے رکھے ہوتے ہیں کہ یہاں پر دھوپو میرا ہاتھ کا دھوپ بیماری ہے مگر عامنا کے لال کا دھوپ شفا ہے یہ بھی خیبر کے موقع پر حضور علیہ السلام نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھوں میں لگایا اپنا نہار مبارک حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میری آنکھوں میں درد اور تکلیف تھا لیکن جب حضور نے اپنا نہار میں دہن لگایا مجھے پتا ہی نہیں چلا میری آنکھ میں کوئی تکلیف ہے یہ ہے وفا یہ حضور علیہ السلام سے تعلق حضور علیہ السلام نے فرمایا ایک موقع پر چندہ دھوکا ہے اسلام کے لیے پیسہ چاہیے کسی جہاد کا سفر تھا اور عمر علی اللہ تعالیٰ نے فرما کے میرے پاس اتفاق سے اس وقت میں کافی اچھا مال تھا تو میں نے سوچا آج تو میں ابو بکر سے آگے نکل جاؤں تو میں آدھا مال حضور کی خدمت میں لایا حضور نے پوچھا ابو بکر کتنا لائے کتنا بیوی بچوں کے لیے چھوڑا اور اس کے یار سنا آدھا لے کر آئے وہ آدھا چھوڑ کر آیا حضور نے پوچھا ابو بکر تم کتنا لائے ہو کہا یار سنا میں تو سب کچھ لے آیا حتیٰ کہ دیوار پر کوئی کیل لگی تھی وہ بھی نکال کر لے آیا ہوں میں گھر والوں کے لیے کیا چھوڑا فرمایا اللہ اور اس کے رسول کا نام چھوڑ کر آیا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں میں نے اپنے دل میں اپنے آپ سے کہا عمر تو ابو بکر سے کبھی آگے نہیں نکل سکتا چاند رات تھی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے جو اتنی رات کا چاند چمک رہا تھا آسمان پر ستارے تھے تو میں نے حضور علیہ السلام سے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا کسی کی نیکیاں آسمان کے ستاروں کے برابر بھی ہوگی آسمان کے ستاروں کے برابر حضرت عمر کی نیکیاں وہ گنے نہیں جا سکتے عمر کی نیکیاں نہیں گنی جا سکتے اب حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خیال تھا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم میرے ابا جان ابو بکر کا نام لیا حضور علیہ السلام نے عمر کا نام لیا تو پوچھنے لگے یا رسول اللہ میرے ابا جان کی نیکیاں کہاں گئی تو حضور علیہ السلام نے فرمایا عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابو بکر کی نیکیاں تو اتنی زیادہ ہیں کہ عمر کی عمر بھر کی نیکیاں تیرے ابا جان کی تو ایک رات کی نیکی کے برابر نہیں ہو سکتی جو رات انہوں نے میرے ساتھ ہارے سور میں گزاری ہجرت کے وقت جو میرے ساتھ گئے اب عمر فرمایا کرتے کہ ابو بکر سودا کر لو میری عمر کی عمر بھر کی نیکیاں لے لو اپنی دو نیکیاں مجھے دے ایک نیکی کو کہ جب تم نے رات حضور کے ساتھ ہمارے سور میں گزاری تھی اور ایک نیکی وہ دے دو جب حضور دنیا سے گئے تھے ہم سب پریشان تھے اور یہاں تک میں کہتا تھا کہ اگر کسی نے کہا حضور دنیا سے چلے گئے میں اس کی گردن کو تن سے جدا کر دوں گا میں نفس کے لیے تیار نہیں تھا کہ حضور علیہ السلام دنیا سے چلے گئے حضور کے دنیا کے جانے کا صدمہ اتنا تھا کہ عبداللہ بن زید بن عبد ربی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ وہ صحابی ہیں جنہوں نے اذان کے کلمات سب جبرائیل علیہ السلام سے سنے تو پانچ وقت ہماری اذانوں سے ہمارے مسجدوں سے بلند ہوتے ہیں حضرت عبداللہ بن زید بن عبد ربی کھیت میں ہل چلا رہے تھے کسی نے آ کر بتایا حضور دنیا سے چلے گئے ہاتھ اٹھائے اے اللہ میری آنکھیں اس لیے تھیں تاکہ حضور کے چہرے کو دیکھے میرے کان اس لیے تھے تاکہ حضور کے آواز زبانی مبارک سے قرآن کو سنے نہ وہ دنیا میں نہیں نہ کسی کو دیکھنا چاہتا ہوں نہ کسی کی آواز سننا چاہتا ہوں مجھے پہرا کر دے نابینا کر دے دعا قبول ہو گئے عبداللہ بن زید بن عبد ربی رضی اللہ تعالیٰ صحابی نابینا ہو گئے پہرے ہو گئے حضور علیہ السلام کے دنیا سے جانے کے بعد کتنا عرصہ زندہ رہے نہ کسی کے چہرے کو دیکھا نہ کسی کی آواز کو سنا اتنا صدمہ کہ سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے کہ جو میرے اوپر صدمے کا پہاڑ آیا یہ اگر دن پر ڈالا جائے تو دن دن نہ رہے یہ رات بن جائے
ऐसे अपने उम्मत को संभाला सिद्दीक सिद्दीक अकबर जैसा सबसे नरम दिल के मगर इस्तेकामत का पहाड़ बन गए और मुझे और आपको सबक दिया जब किसी जहां कोई वफात हो मौत हो उसके जाकर सदरे में इजाफा न किया करो उसके सदरे को कम किया करो। याद रखो हम दीन और शरीयत को समझ कर ही दूर है। दरमियान में बात आ गई मैं आज कर दू जब भी कहीं किसी मौत पर जाओ किसी की डेथ और वफात पर जाओ अफसोस के लिए वहां जाकर ऐसे अल्फाज ना कहा करो जिससे उनका सदमा ज्यादा बने बल्कि ऐसे अल्फाज कहा करो जिससे उनको तसल्ली हो। सबर की तरकीब करो उनको हौसला दो उनके दुख और मन को हल्का करने की कोशिश करो और नहीं तो जब जाती है पाए से रोना शुरू हो जाता है बजाय इसके के सदमा कम करो। ये कहना कि तुम्हारा क्या बनेगा तुम्हारा तो भाई चला गया छत चली गई तुम्हारी तो मां चली गई तुम्हारी दुआओं का मरकज खत्म हो गया अब तो तुम लावारिस हो गए ऐसे अल्फाज मत कहो। ये कहो कि मौत हर एक को आनी है हर एक ने जाना था तुम्हारे वाले जन्नत में चले गए क्योंकि मोमिन के लिए कब्र जन्नत का बाग है। सबर करो सबर पर अल्लाह मिलता है सबर करने पर अल्लाह ताला अपना अजर अता करता है सबर करने वाले को फरिश्ते जन्नत में सलाम करेंगे इसलिए उसको सबर की तरकीब करो। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन करो उसके सदमे में इजाफा मत करो। दूसरा कहीं जाते हैं मौत पर जाकर कहते हैं फातिहा दुआ के लिए हाथ उठाते हैं सच सच बताओ बाबू कंजर मारो जबान से फातिहा पढ़ते सूरह इखलास पढ़ते अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमान नहीं पढ़ते नहीं पढ़ते सिर्फ ड्रामा करते सिर्फ ऐसे दिखावा करते फातिहा हाथ उठाए वोट नहीं थे ना दुआ के कलिमा ना कुरान की सूरह इखलास पढ़ी ना फातिहा पढ़ा ये फातिहा पढ़ी ये किसको धोखा देते अल्लाह ताला को मौत के मौके पर शर्म आनी चाहिए। जब भी जाओ वहां जाकर इतना कम से कम करो तीन मरतबा कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समझ के सूरत पढ़ो अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन फातिहा पढ़ो और दुआ करो उसके लिए कहना इसका सवाब उनको पहुंचा दे। याद रखो ये आलम बरज़ख तो है कब्र का जो जहान है इसका इस दुनिया से भी ताल्लुक है और उसके बाद वाले जहान आखिरत से भी ताल्लुक है। ये कब्र के जहान कब्र से चार गज की जगह नहीं है ये पूरा जहान है और दुनिया से बड़ा जहान है कब्र के अंदर इससे बड़ा जहान है और उसका ताल्लुक दुनिया से भी है और आखिरत से भी है। दुनिया से उसका ताल्लुक इस एतबार से है आखिरत के एतबार से है बरसा कमल होता है दीवार मुलाकात आड़ क्योंकि ये कब्र आड़ है आखिरत और दुनिया में इसलिए इसको कहते हैं बरसा का जहान। ये पर्दा है आड़ है रुकावट है इसका ताल्लुक आखिरत के साथ तो इस तरह है कि जो कब्र में चला गया अब वहां पर ना नमाज पढ़ सकता है ना रोजा रख सकता है ना ज़कात दे सकता है ना हज कर सकता है उसके इबादत और नेक आमाल का जमाना और दौर खत्म हो गया। जैसे आखिरत में नहीं है दुनिया में नेक आमाल और इबादत है कब्र में भी नहीं कब्र में नमाज नहीं है रोजा नहीं है ज़कात नहीं है हज नहीं है सदका खैरात नहीं है इसलिए गोया वो दुनिया से कट गया। दुनिया में नमाज भी पढ़ सकता था रोजा भी रख सकता था ज़कात भी दे सकता था सदका खैरात भी कर सकता था कुरान भी पढ़ सकता था हदीस भी पढ़ सकता था अल्लाह अल्लाह भी कर सकता था आंख बंद हुई उसके लिए नमाज का जमाना भी खत्म हो गया। कब्र में ये चीजें नहीं होगी इस लिहाज से कब्र आखिरत की ओर है लेकिन जाने वाले का बेटा बेटी बीवी खामिन दोस्त रिश्तेदार माँ बाप लोग मुसलमान जो नमाज पढ़ेंगे सदका खैरात करेंगे जो नेक आमाल करके सवाब अपने वालिद को अपनी वालिदा को बेटे को भाई को भेजेंगे ये उसको पहुंचेगा इस लिहाज से वो जहां भी दुनिया की तरह और उसको इंतजार होता है कि कब मुझे कोई सवाब दे और अहले इल्म फरमाते हैं यह आलम बरज़ख भी अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है। खबर ये नहीं किया कि मरने के फौरन बाद अल्लाह
दरमियान में और एक आलिम ने हमारे मौलाना इदरीस खान ने फरमाया कि करंटीना सेंटर, ये करंटीना सेंटर है। ये दरमियान में कहा किया, ये कैसे रहमत और नेमत है, ये कब्र का जहान भी मालूम करने वाला रहमत है, नेमत है। कैसे? गुनाहगार बंदा कब्र में गया, अब कब्र क्या जिंदगी की बड़ी लंबी है, जो भी लंबी है ये जरा सोचो। आप में से जिस चीज का कोई वालिद या वालदा या दादा या दादी फौज में, कब फौज में हो, मसलन मेरे दादा हजरत मौलाना खैर हसन 1976 में फौज में, और अब है 2021, तो 70 से लेकर अब तक कितना जमाना हो गया, 51 साल। मेरे भाई साहब फौज में 1981 में, 1981 में, अब 2021 से कितने साल हो गए, 40 साल से मेरे वाले और 50 साल से मेरे दादा कब्र में, इसी तरह आपके किसी के 60, किसी के 70, किसी के 80 साल, और मैं इस 40 साल के जमाने में जितना भी कुरान पढ़ूंगा पढ़ाऊंगा मेरे वाले को सवाब मिलेगा कि नहीं मिलेगा। तो फरमाते हैं अगर कोई गुनाहगार बंदा भी कब्र में गया होगा, क्योंकि कब्र के जहां जिंदगी को भी अल्लाह ने बड़ा लंबा कर दिया है, तो बाद वाले उसके लिए जो पढ़ कर बख्शते रहेंगे तो इतना इंशाअल्लाह हो जाएगा कि उसकी माफी भी हो जाए, उसकी भी माफी हो जाए। कितने गुनाहगार बख्शे जाएंगे और बख्शे जा चुके होंगे अपनी कब्रों में, क्योंकि उनकी औलाद उनके लिए दुआएं करती है। तो अपने माँ बाप के लिए दुआएं किया करो, उनकी कब्रों पर जाया करो। हम में से कितने लोग हैं जो कभी अपनी माँ की कब्र पर नहीं गए, 154 जो कभी अपने वालिद की कब्र पर नहीं गए, और आज तुम अगर डॉक्टर हो, आज तुम साइंसदान हो, तुम इंजीनियर हो, तुम मुसारे काश्तकार हो, सड़कदार हो, तुम पढ़े लिखे हो, और तुम अगर मौलवी आलिम और हाफिज और कारी हो, और मेरी बेटियां अगर डॉक्टर या आलिम और हाफिजा है, ये उनके माँ बाप की बरकत से, वहां उनके माँ बाप ने उनको ये पढ़ाया है, उन माँ बाप का हक नहीं है। मैंने हकीमुल इस्लाम हजरत मौलाना कारी मोहम्मद तैयब साहब रहमतुल्लाह अलैह जो मेरे दादा की वफात के बाद पाकिस्तान आए, तो खैर मदारिस में तशरीफ आए, मौत पर तकलीफ की, और फिर वो वापस गए लाहौर तक, मैं भी बच्चा का साथ दिया, और रास्ते में रुकते हुए गए, तो नमाज मगरिब का वक्त आया, मगरिब पड़ी, मगरिब के बाद नफल पड़े, तो एक ने हजरत से कहा अगर सफर में तो सुनने की नफल बन जाती है और चार रकात का एक फर्ज में रियायत का दो कर देता है, आपने यहाँ मगरिब के बाद के दिन ये छह नफल छह रकातें जिनको अफ़ाबीन कहते हैं वो सफर में भी नहीं छोड़े, ये क्यों आप पढ़ते हैं? और मैं जिस दिन से मेरा वालिद फौत हुआ मैं ये नफल एक दिन कजा नहीं किया, अपने वालिद को बख्श सवाब पहुंचाने के लिए से पढ़ता हूं, सफर में हो हजर में हो पढ़ता हूं। अपनी जिंदगी का कोई ऐसा मामूल भी बनाओ जिससे अपने माँ बाप को और अपने उस्तादों और बुजुर्गों को सवाब भेजा, उनको इंतजार होता है। और किसी का गुनाहगार कोई कब्र में गया होगा तो अल्लाह ने इसलिए इतना लंबा जमाना मोहलत का दे दिया कि बाद वालों की दुआओं से भी हम उसको बख्शे, उसकी रहमत तो वहां ना ढूंढे। क्या ख्याल है? जब किसी बाप का बेटा कुरान पढ़ेगा, इसमें तो अजीब भी आता है कि उसने कुरान शुरू किया तो कब्र से अल्लाह ने आगाह होता है, तो हाफिज बनेगा, नियत करे ना करे माँ बाप का सवाब होता है। तो मेरे दोस्तों और भाइयों, सैयदना सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जैसी ईमानी जिंदगी अल्लाह हमें भी नसीब फरमाए। क्या सबक और पैगाम मिले? दीन से मोहब्बत, हुज़ूर अली सलाम से मोहब्बत, शरीयत के आगे सर झुका देना, और सर में आए तो सब्र करना। हर अबू बकर का ये एक दिन का इन सबाजत में की इतनी बड़ी है, हर किसके बदले में अपनी जिंदगी की नेकियां देने को तैयार है। जब हुजूर दुनिया से है तो उम्मत को संभाला किसने संभाला? सिद्दीक सिद्दीक अकबर ने संभाला। यह आयत पढ़ी, Bismillahirrahmanirrahim wa ma Muhammadun illa rasul athalan min qablihi rasul afa in ma ta'u qutilan qalbtum ala aqabikum wa man yanqalib ala qibayhi fa lan yadurra Allah shay'a wa sayajzillahu ash-shakirin. Allah ne Quran mein pehle farma diya tha ke huzur akram sallallahu alaihi wasallam duniya mein hamesha ke liye, pehle bhi rasul nabi aaye ho chale gaye apne
क्या हुजूर के जाने के बाद कुरान छोड़ दोगे? क्या हुजूर के दीन और शरीयत को छोड़ दोगे? जो हुजूर की इबादत करता था वो यकीन कर ले कि उसका खुदा चला गया, और जो हुजूर के रब नहीं करता था वो हय्यू कय्यूम है, उसके ऊपर कभी नींद तो क्या उन भी नहीं आता। मौत तो बात हुआ है, तो उम्मत को हौसला, तो जो किसी को हौसला देता और संभालता है कितनी बड़ी नेकी है। और एक आखिरी बात उनकी सुनाकर आगे बढ़ता हूं, अब किताब की तरफ आता हूं। हम सुबह शाम झूठ बोलते, अल्लाह हमें महफूज रखे, अमीर को बोलते कि नहीं बोलते, कोई दिन नहीं खाली जाता कि हम झूठ ना बोले। और अबू बकर वो है जहां शरीयत झूठ बोलने की इजाजत है, वो वहां झूठ नहीं बोलते। सिद्दीक कहते ही उसको है जहां शरीयत की इजाजत है वहां भी झूठ ना बोले, जिस पर सलामत को भी ना हो। इसी हिजरत के सफर में जा रहे थे मक्का मुकर्रमा से मदीना मुनव्वरा, खतरे का सफर है। एक काफिर रास्ते में मिला, वो सिद्दीक सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु को जानता पहचानता था, चेहरे से शनासाई थी, हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं पहचानता था, नाम सुना हुआ था देखा कभी नहीं। मामू गांजन में आया हूँ, काफी अच्छे के बाद आया हूँ, एक लोगों ने मेरा नाम सुना होगा देखा नहीं होगा आज देख रहे होंगे, मैंने कईयों का नाम सुना होगा देखा नहीं होगा आज देख रहा हूँ। वो काफिर का था, अबू बकर को जानता पहचानता था चेहरे से, हुजूर को नहीं। अरे शराब की बात करने का, मम्मा आता आपके साथ कौन है, आपके साथ कौन है? जिसको कुरान की दुनिया में सोचो सिद्दीक सिद्दीक अकबर फरमाने में घबरा गया, अगर मैं सच बोलता हूँ और बता देता हूँ कि मेरे साथ आमना का लाल हुजूर अलैहिस्सलाम मेरे नबी है, ये जाके फौरन दुश्मनों को काफिरों को बताएगा। और उन्होंने तो ऐलान किया हुआ है कि जो हुजूर को नऊज़ बिल्लाह कत्ल करेगा सौ को भी इनाम में देंगे। और हम तो रात के वक्त में निकले, ये तो रात है, रात आउट हो जाएगा, हुजूर अलैहिस्सलाम की जिंदगी खतरे में पड़ जाएगी, दुश्मन पीछे आ जाएगा। मुझ पर हुजूर ने और अल्लाह ने एतमाद किया, और अगर मैं झूठ बोल दूं तो मैं सिद्दीक क्या हुआ जो झूठ बोल दूं, सच बोलता हूं तो नबूवत खतरे में, और झूठ बोलता हूं तो मेरी सिद्दीकियत खतरे में। तो मैंने तय कर लिया झूठ नहीं बोलता। और उलमा फरमाते हैं जब इंसान फैसला कर ले ना मुश्किल वक्त में, मैंने ये गलत काम शरीयत के खिलाफ नहीं करना, तो अल्लाह उसकी मदद करता है। कितने लोग हैं जिनको मैं जानता हूं बहुत बड़े सनअतकार और ताजर, सूद पर कारोबार करते थे, एक से कर्जा सूद पर लेकर फैक्ट्रिया कारखाने लगाते, मगर उन्होंने एक दिन दिल पर चोट लगी, इरादा कर लिया सूद का कारोबार नहीं करना, बैंक का कर्जा वापस आज के बाद सूद पर कर्जा नहीं है। अब तो बैंक ही नहीं और आप लोगों को सूद पर कर्जे देते हैं। कितने लोग हैं जरूरतमंद आदमी कहता है बेटी की शादी करनी है 1 लाख रुपए दे दो, कहते देंगे लेकिन लीजिए 1,10,000 दूंगा, 50 लाख दूंगा तुझे 55 लाख। दुकानदार लोग इस तरह कर रहे, ये अल्लाह से जंग है। याद रखो इतनी सख्त सजा किसी गुनाह पर अल्लाह ने कुरान में और हुजूर अलैहिस्सलाम ने हदीस में नहीं फरमाई, जितनी सूद के ऊपर अल्लाह ने कुरान में और हुजूर अलैहिस्सलाम ने हदीस में फरमाई। कुरान में अल्लाह ने कहा कि जो सूदी कारोबार करता है वो मुझसे जंग कर रहा है और मेरे नबी से जंग कर रहा है। आपने हिम्मत है अल्लाह से जंग करने की? हमें हिम्मत है। नमाज छोड़ने पर अल्लाह ने ये नहीं कहा कि मुझसे जंग है, मेरे नबी से जंग है, लेकिन फरमाया सूद करने वाला सूदी कारोबार करने वाला अल्लाह से और नबी से जंग। और हदीस में हुजूर अलैहिस्सलाम ने तो इतने सख्त अल्फाज फरमाए, फरमाया जो सूदी कारोबार करता है वो ऐसे जैसे अपनी माँ के साथ सीना करता है। इरादा कर लिया नहीं करना सूदी कारोबार, उसके बाद कारोबार दिया अल्लाह ने उसमें रखे नफा दिया, फैसला कर ले अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते मैंने फैसला कर लिया झूठ नहीं बोला। ये वो मौका है जान बचाने के लिए झूठ बोलने की इजाजत है। देखे तो अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते मैंने फैसला किया तो अल्लाह ने मेरे दिल में जवाब डाल दिया, मैंने उस पूछने वाले को कहा इस दुश्मन और काफिर के पुत्र आपके साथ कौन है, मैंने कहा हाजा रजुल यहदी सबील, ये मेरा कायद और गाइड है, मुझे रास्ता दिखा रहा। वो ये समझा कि ये जंगलों का पहाड़ों का सफर होता था, उस जमाने में सड़कें और मोटरवे का नाम निशान नहीं था,
ये तीर कहीं निशान लगे नहीं होते थे, लोगों ने कहीं जाना होता किसी जानने वाले को साथ लेकर जाते थे। ये जहां जा रहे हैं वो बकर, इनको रास्ते का पता नहीं, इन्होंने इनको इसके लिए था कि रास्ता बता दे। जब क्या वो बकर की मुराद ये थी, ये मेरा वो भाई और नबी और भाई ने जो मुझे जन्नत का रास्ता दिखा, जो मुझे अल्लाह का रास्ता दिखा। राज भी और नहीं हुआ, झूठ भी नहीं बोला। क्या प्यारा जुमला कहा, आधार जुड़ो या हरीबी सभी, ये मेरा आई है, ये मेरा गाइड है, ये मेरा रहनुमा है, मुझे रास्ता दिखा रहा। जब इरादा कर लो कि मैंने नमाज नहीं छोड़ी, मैंने आराम के बाद दुकान बंद करनी है, तो अल्लाह आपका नाम भेजेगा ही नमाज के अलावा। लेकिन तुम्हारा मेरा ईमान तो कमजोर है कि मैं दुकान बंद करके नमाज की जाऊंगा तो आप वापस चले जाए। जब तक हमारा ईमान और यकीन नहीं बने, ये यकीन था साहबा का, मतलब वो कैसे दी गई अल्लाह ताला हमें नसीब पर। बुखारी शरीफ कुरान करीम के बाद सबसे ज्यादा सही, मोतबर, मकबूल, मुस्तनद किताब है। तमाम उम्मत के उलमा का हर दौर और हर जमाने और हर इलाके के अल्प अजम का इत्तेफाक है कि कुरान करीम के बाद सबसे ज्यादा सही किताब ये बुखारी शरीफ। इसमें हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो अहादीस मुबारक हैं जिन पर इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने इतनी मेहनत की है, और इस तरह पर इन हदीसों को मेहनत करके कि बाकी ये हुजूर का फरमान है। लिखा है कि हर हदीस से पहले इमाम बुखारी ने गुस्ल किया, वजू किया, दो रकात नफल पढ़े, फिर इस्तिखारा किया कि अल्लाह मेरी तहकीर के मुताबिक ये तेरे नबी का फरमान है, ये तेरे पैगंबर का अमल है, मैंने पूरी तहकीर की है, लेकिन अब तो मेरे दिल में डाल दे कि मेरी तहकीक सही है या गलत, मैं इसको इस हदीस को हुजूर की हदीस के तौर पर लिखूं क्या नहीं। अल्लाह की तरफ से इशारा हुआ तो फिर लिखा। और ये किताब कहां लिखी है, मक्कतुल मुकर्रमा में बैतुल्लाह में हकीम के अंदर बैठ गए। और इसके अंदर अगर आप मुकर्रर हदीसें भी निकाल दें जो बार बार डबल आई हैं, तो 4000 हदीसें तकरीबन इसमें हैं, हर हदीस पर 2 रकात नफल पड़ी है, तो बताओ इस किताब के ऊपर इमाम बुखारी ने कितनी रकातें पड़ी नफल होगी। 8000 होता है, 8000 रकातें पड़ी है इसमें, और हर हदीस से मैंने वजू किया, गुस्ल किया और उसके खाना किया। इतनी मुबारक किताब है। और आपको पता है इमाम बुखारी रहने वाले कहां के थे, मक्के के नहीं थे, मदीने के नहीं थे, ये अरब मुल्क में कहीं पैदा नहीं हुए, इनकी जबान भी अच्छी नहीं थी, ये आपके वस्त एशिया के रास्तों में, ये उज़्बेकिस्तान के शहर बुखारा में पैदा हुए थे, ये ताशकंद, समरकंद, बुखारा, ये जो इलाके हैं यहाँ इमाम बुखारी पैदा हुए, इनकी मादरी जबान अभी नहीं थी। लेकिन ऐसा अल्लाह ने दीन का काम किया कि अरब के उलमा के भी सर झुके, और अरब ऐसे ही किसी को मान लेते, लेकिन आज पूरी दुनिया अरब की जबान अरबी है, जो अपने आप को इस्लाम का असर बताते हैं, वो भी आज मानते हैं कि इमाम बुखारी ने जो मेहनत की है या हमारे पीछे अरबों में भी मेहनत की, अल्लाह ने इसको कबूलियत अदा की। पूरी दुनिया में ये किताब पढ़ी जाती है। मैं बल्कि बरतानिया जाना रहता है, वहां कई मदरसों में ये किताब का खत्म हुआ कि किताब वहां मदरसे, मुझे भी सहादत मिली वहां अमेरिका में, यूरोप में, बरतानिया में, अफ्रीका में, दुनिया के मुल्कों में अल्हम्दुलिल्लाह ये किताब पढ़ाई जा रही है और पढ़ी जा रही है। आप भी सारे आदमी कर लो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस मुबारक भी जो पढ़ ले और सुन ले, हुजूर अलैहि सलाम ने उसके लिए दुआ की है कि अल्लाह जिसने मेरी एक हदीस को भी सुना और याद किया और आगे सुना दिया, अल्लाह इसके चेहरे को चमका दे। सारे कौन सुभान अल्लाह, बरंदावा से कौन सुभान अल्लाह, ये हदीस भी सुभान अल्लाह वाली है, सारे छोटे बड़े कौन सुभान अल्लाह। फरमान नजर अल्लाह की मुराद सबिया मकाले थी
अल्लाह उसके चेहरे को बारौनक करे, बाइज्जत करे, उसके चेहरे को रोशन करे, चमकाए। जिसने मुझ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस को सुना और उसको याद किया और उसको आगे सुना। जो हुजूर अली सलाम की एक हदीस को भी सुन लेगा, पढ़ लेगा, याद कर लेगा, आगे सुना देगा, उसका चेहरा दुनिया में भी चमकेगा, कब्र में भी चमकेगा, आखिरत में भी चमकेगा, रोशन होगा।